एंड दे टोल्ड मी दैट वन ऑफ द शूज वर वोन बाय शाहरुख सर इन पठान. आई लाइक बाकी सब हटा दो, आई ओनली वॉन्ट टू वेयर दोज शूज एंड आई शॉट ओनली इन दोज शूज. आई एम नॉट किडिंग. आई कांट टेल यू हाउ मेनी पीपल हैव टेक्स्टेड मी एंड सेड कि अजहर अख्तर वॉज लुकिंग सो मेनेसिंग. तो वो एग्जैक्ट मेनेसिंग वर्ड यूज किया लोगों ने. एंड मैं पाकिस्तान से नहीं हूँ, अजहर अख्तर पाकिस्तान से नहीं है, क्योंकि वो पाकिस्तानी जनरल्स को भी कह रहे हैं तुम्हारे देश के तुम्हारे लोगों ने ये किया था. Hi Rishabh, welcome to Indian Express Jansatta. Firstly, congratulations for the success of Fighter. जिस तरीके से लोग इतना पसंद कर रहे हैं, इतना प्यार मिला, स्टार्ट करते हैं शाहरुख खान सर, सो क्या कुछ कहना, how was it? वो तो that was like the best feeling. I mean, all of it has been really overwhelming, but to get complimented by Shahrukh Khan, who's the ultimate superstar of the country, especially for people who are not from the industry. मतलब आई रेड दैट एंड आई जस्ट सैट डाउन. मैं जहाँ खड़ा था मैं वहाँ बैठ गया एंड बिकॉज इट वॉज सो अनबिलीवेबल यू नो. एंड फन फैक्ट, व्हेन आई वाज शूटिंग दिस फिल्म द स्टाइलिंग टीम गेव मी शूज ऑप्शंस एंड दे टोल्ड मी दैट वन ऑफ द शूज वर वोन बाय शाहरुख सर इन पठान. आई वाज लाइक बाकी सब हटा दो, आई ओनली वॉन्ट टू वेयर दोज शूज एंड आई शॉट ओनली इन दोज शूज. आई एम नॉट किडिंग. That was and I went like before the first day of my shoot. I went to Mannat, aise from mandir jaise matha take ke I came back from there. So that was like a big deal for me. Right. And uske alawa definitely har koi pasand kar raha hai. Lekin sabse best agar poochu main apart from Shahrukh Khan, aur kiska aisa compliment tha, friend ka, family ka, someone yaar jo bahut hit kiya and you know deep down like you felt very this thing emotional or something. So I'll be very honest. Do cheeze, do compliment the, jo ki मतलब मेरे को नहीं पता उसमें से एक तो मैं डिजर्व भी करता हूँ कि नहीं. लॉट ऑफ पीपल टेक्स्टेड मी कि आई गेव देम, मतलब मैंने उनको आई रिमाइंडेड देम ऑफ अमरीश पुरी सर. एंड फॉर अ विलन टू बी कॉम्प्लीमेंटेड लाइक दैट, आई वाज एट अ लॉस ऑफ वर्ड्स. एंड द सेकंड थिंग वाज व्हाइल यू नो इवन व्हेन द कास्टिंग वाज गोइंग ऑन, व्हेन आई ऑडिशन फॉर द फर्स्ट टाइम एंड द कास्टिंग टीम एंड मुकेश छाबड़ा, दे टोल्ड मी द वन सिंगल वर्ड में अगर इस कैरेक्टर का ब्रीफ है सो दैट्स मेनिसिंग. This character should look menacing. And I can't tell you how many people have texted me and said ki Azhar Akhtar was looking so menacing. To wo exact menacing word use kiya logon ne and that really made me feel like, you know, job well done. Jo target tha wo achieve hua hai. Shoot ki agar baat karu to how was it, you know, negative play karna and that too, you know, opposite Hrithik Roshan. Kaisa experience raha? What you have to say? There are very few people who are so lucky to get a break opposite Hrithik Roshan. He's been doing action films for the longest time and he's phenomenal. Matlab, you can't say that, effortless. He's an effortless actor. So, unke opposite cast hona and then to do action opposite him, it was literally like a dream come true. Matlab, he was the first guy, jab Kaho Na Pyare aayi thi, he was the, I believe he was the first actor in India to have a modern day physique. Like we see people having now, and that was I think 2004, and it's been 20 years now, and he's still maintaining that physique. And matlab, I have only praises for him, and you know, matlab, main sirf unse seekh hi sakta hu. He's that good. Right. And baat karo Deepika Padukone. Ma'am, unke saath maine shoot hi nahi kiya. Like we didn't have any shoot days together, so I've yet to experience, you know, working with her. But I met her on the day of the premiere and we met for the first time and she was very sweet. She herself, we both shook hands and she said, finally we get to meet. And I also said the same thing. And obviously with Hrithik sir and Deepika ma'am also, I was starstruck when I saw them. So yeah, it was all in all amazing. I mean, there is no downside for nothing bad that I experienced on this project, right? एंड बात करूँ यू नो कहीं ना कहीं नेगेटिव को लेके, तो डेफिनेटली जिस तरीके से हमने पिक्चर में देखा है आपका शेड हो गया या फिर यू नो जितना भी पोर्ट्रे किया है डार्क साइड या फिर पाकिस्तानी को स्पेशली, तो कहीं ना कहीं ऐसे भी बहुत सारे लोग होते हैं जो मूवी को रियल समझते हैं, तो यू नो उनको ऐसा लगता है कि ये कैरेक्टर रियल है. तो आपको भी कुछ ऐसे DMs आए हैं और समथिंग यू वुड लाइक टू शेयर जहाँ पर पीपल लिटरली ऐसे बोल रहे हैं आप देशद्रोही गद्दार टाइप से? बट मैम, अगर फिल्म जिन्होंने भी ध्यान से देखी है, मैं पाकिस्तान से नहीं हूँ, अजहर अख्तर पाकिस्तान से नहीं है, क्योंकि वो पाकिस्तानी जनरल्स को भी कह रहे हैं तुम्हारे देश के तुम्हारे लोगों ने ये किया था. ही इज अ मर्सनरी, ही इज अ हायर्ड गन. तो एंड ऑफ कोर्स मेरे को था दिमाग में यार इसके लिए हेट मैसेजेस आ सकते हैं, बट बाय गॉड्स ग्रेस पीपल हैव लव्ड द परफॉर्मेंस सो मच कि मुझे हेट मैसेजेस एक भी नहीं आए. मैं झूठ नहीं बोल रहा.
मुझे एक भी हेट मैसेज नहीं आया। इनफैक्ट पाकिस्तान से लोगों ने मैसेज करके इंस्टाग्राम पे बोला है दैट वेरी नाइसली डन, वेरी गुड एक्टिंग। आई वॉज वेरी अमेज्ड एट दैट। टेक अवे बोले तो मैम, आई हैव लर्नड अ लॉट इन दिस फिल्म। आई वर्कड विद लाइक सच ह्यूज स्टार्स, और आई वर्कड विद ऋतिक सर, आई हैड द चांस टू मीट अनिल सर ऑन सेट, आई मेट दीपिका, सिद्धार्थ सर के साथ मैंने काम किया। तो कहीं ना कहीं मैंने ये रियलाइज किया है, द बिगर द स्टार द इजियर इट इज टू वर्क विद देम, बिकॉज वो लोग सेट पे एटमोसफेयर इतना कंफर्टेबल बना देते हैं कि बींग माई फर्स्ट फिल्म, मुझे नहीं लग रहा था कि मेरी पहली फिल्म है, मुझे नहीं लग रहा था कि मैं ऐसे स्टार्स के साथ काम कर रहा हूँ, बिकॉज एंड इट इज़ अ हाई लेवल ऑफ अप्रिसिएशन फॉर देम, बिकॉज उन लोगों ने इतना ईजी और इतना कम्फर्टेबल मेरे लिए बना दिया था एटमोसफेयर। राइट, अब बात करो यू नो आपकी फर्स्ट डेब्यू की, नॉट मूवी एम्पायर की, तो किस तरीके से यू नो वहां से लेके यहाँ तक का, अगर अब तक लाइक इफ यू लुक बैक एंड सी योर जर्नी, तो कितना लाइक चीजें आपको दिखती है कि एज अ योर ग्राफ और यू नो एज अ करियर वाइज कितना चेंजेस यू फील? बहुत चेंजेस है मैम। मैं बहुत फ्रेश था उस टाइम पे, मैंने एम्पायर साइन किया था 2019 में एंड मैं 2018 में बॉम्बे आया था, एंड वो शूट स्टार्ट होते होते लॉकडाउन की वजह से 2020 के बाद ही शूट, 2020 अगस्त में आई थिंक शूट स्टार्ट हुआ था, एंड तब मैं बहुत फ्रेश था, एंड तब मेरा कैरेक्टर भी जो था वो, मतलब इट वाज अ टू एपिसोड कैरेक्टर, मतलब दो एपिसोड्स के लिए फुल स्टोरी थी मेरे कैरेक्टर की, बट कंपेयरिंग टू अ नेगेटिव लीड इन अ फिल्म, दिस इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कैरेक्टर। तो कहीं ना कहीं मेरे को लगता है कि मेरी एक्टिंग बहुत इंप्रूव हुई है, बिकॉज इट्स नॉट ईजी टू गेट अ कैरेक्टर एंड बैग ऑफ फिल्म लाइक दिस। प्रोसेस वही था, एम्पायर के लिए भी मैंने ऑडिशन दिए थे, इसके लिए भी मैंने ऑडिशन दिए हैं, बस इस टाइम तक आते आते आई थिंक मेरे ऑडिशंस बेटर हो गए थे। एंड बात करो कैरेक्टर की, तो प्रिपेयर करने के लिए यू नो क्या क्या आपने रेफरेंसेस देखे थे, क्या रिसर्च वर्क यू हैव डन एंड हाउ यू? तो आई रेड अ कपल ऑफ बुक्स ऑन द बिगिनिंग ऑफ टेररिज्म इन साउथ ईस्ट, इन मिडल ईस्ट कंट्रीज, वो एक बुक मैंने पढ़ी थी। देन आई हायर्ड एन एक्टिंग कोच रचित सिंह करके, एंड ही डिजाइंड अ होल प्रोग्राम फॉर मी टू गेट इन टू द कैरेक्टर, वेर यू नो ऐसा 3-4 बारी हुआ देन दैट आई वॉज नॉट स्पीकिंग फॉर 4-5 डेज, मेरे मुँह से एक शब्द नहीं निकल रहा था, ना फोन पे ना लोगों से बात करते हुए, एंड फॉर लाइक द लास्ट 2-3 मंथ्स आई वॉज ओनली एंड ओनली वॉचिंग वो वॉर डॉक्यूमेंट्रीज ऑफ द स्टफ दैट हैज हैपन्ड इन गाजा और इन सीरिया और इन पैलेस्टीन विच इज हैपनिंग राइट नाउ। तो आई वॉज वॉचिंग ऑल ऑफ दैट एंड देन आई वॉज राइटिंग डाउन एवरीथिंग दैट आई एम फीलिंग, and after like a month of doing this I could see that my thoughts have become very aggressive and like my mindset has become very negative because I was seeing so much of you know bloodshed and so much of hate and that too of real people, there was a lot of hatred filled inside me for humanity itself, and I think that was very important for Azhar because Azhar did not like anyone, usko nahi farak pad raha tha wo India barbaad kar raha hai ya koi dusri country barbaad kar raha hai, uske liye the world needs to end, like you know how they said it in Batman that some people just want to see the world burn, to waisa ho gaya tha, koi wo nahi hai, mere ko kisi se pyar nahi tha, bas mere ko nafrat hi thi us time pe. Character se bahar nikalne ko kitna waqt laga? Zyada time nahi laga mam, film khatam hui, main chutti pe chale gaya and main character se bahar aa gaya, apne school ke doston se mila, parents se mila and sort. Meri family to नेक्स्ट लेवल रिएक्शन, तो मेरी मैं प्रॉपर एक पंजाबी फैमिली से हूँ, ठीक है, हमारे यहाँ पे ना सब चीज़ें सेलिब्रेट करते हैं, जब स्कूल में था तब बच्चों के 90 पे आते थे, डांट पड़ती थी, मेरे को 60 पे भी तारीफें पार्टियाँ हो रही होती थी, तो मेरे पेरेंट्स का ऐसा था कि तुम जो भी कर रहे हो ना खुश रहो, और हमने भी, मैं और मेरी सिस्टर, हम लोग दोनों ने ऐसे रेसिप्रोकेट भी किया कि हम लोग ऐसे फालतू चीज़ों में टाइम नहीं वेस्ट करते थे। मैं जब से बॉम्बे भी शिफ्ट हुआ था बहुत फोकस्ड और ये सब था, तो जब फिल्म मिली इससे बड़ी चीज़ आज तक मेरी लाइफ में हुई नहीं है, क्योंकि पहली बार ऐसा हुआ था कि मैं कुछ करने बाहर निकला हूँ एंड आई हैव अचीव्ड अ गोल, एटलीस्ट मैंने पहला स्टेप रख दिया उसमें, तो मेरे पेरेंट्स, अगर मैं यहाँ खुश था मेरे पेरेंट्स यहाँ पे खुश थे, और वो एक्स्ट्रा ही सेलिब्रेट करते हैं। एंड फिर उसके बाद जब वो प्रीमियर पे आए और वो सबसे मिले और उनको जो रिस्पेक्ट जो प्यार सबने दिया टीम ने फाइटर की, जो उस टाइम पे उनकी खुशी थी ना, मतलब वो हर खुशी से बड़ी थी मेरे लिए, मतलब उससे ज्यादा खुशी मुझे किसी चीज से नहीं हुई। राइट, एंड अगर मूवी में से कोई भी, अगर मैं आपको पूछूं रिमेम्बरेबल यू नो कोई सीन पर्टिकुलरली जो हम थोड़ा टफ रहा था या इमोशनल था, जो जैसा भी आपके लिए था, जो हमेशा आपके साथ रहेगा, तो वो कौन सा ऐसा पर्टिकुलर सीन था जहाँ पे यू नो यू फील वेरी कनेक्टेड और समथिंग?
जो वो वाला सीन था मैम, पूरा एक्शन सीक्वेंस अगर मैं बोलूँ तो, बिकॉज जब वो जो जब मैं वो गन्स लेके बाहर आ रहा था, तो हमने उसके दो तीन टेक किया, वो हम लोग एकदम समर्स में शूट कर रहे थे, बिल्डिंग में आग लगी हुई थी, और मैं काफ़ी हेल्दी इंसान हूँ, मैं काफ़ी टचवुड में एक्सरसाइज वगैरह फुल रखता हूँ, डाइट वगैरह रखता हूँ, तो मेरे को कभी लाइफ में ऐसा नहीं हुआ कि हीट स्ट्रोक आया हो या वीकनेस हुई हो या मैं बेहोश हो गया हूँ। मैं वो टेक के बाद बाहर आया और मैं बेहोश हो गया, मुझे हीट स्ट्रोक हो गया था और डिहाइड्रेशन साथ में हो गई थी। और फिर उसके बाद मैं वैनिटी में गया, मैंने रेस्ट किया, फिर मैं शाम को उठ के वापस आया, सिद्धार्थ सर ने पूछा ठीक है तो आगे शूट कर सकते हैं, तो फिर हमने आगे शूट किया। बट वो इंसिडेंट की वजह से मैं कभी नहीं भूलूंगा वो, मतलब एक्शन शूट करते टाइम मुझे जो मजा आया ना, अनपैरेलल्ड, मतलब वो हम देखते हैं और वो एक्चुअली में करने मिल रहा है, तो उससे ज्यादा खुशी थी नहीं, मतलब मैं तो अंदर से तो मैं पागल हो रहा था वो करने के लिए। ऑलराइट एंड वेल, क्या कुछ मैसेज देना चाहते हो जो फैंस हैं, जो प्यार कर रहे हैं, जिन्होंने देखी मूवी, और उनके लिए भी जिन्होंने अब तक नहीं देखी, क्या कुछ मैसेज आप देना चाहते जिन हो? लोगों ने फिल्म देखी है और अपना प्यार मुझे दिया है, थैंक यू सो मच। इससे अच्छी मेरे लिए कोई बात नहीं हो सकती है, किसी एक्टर के लिए भी कि ऑडियंस को उसका काम पसंद आ रहा है। एंड जैसा काफी लोगों ने मुझे बोला कि मेरी एक्टिंग देख के मुझसे नफरत हो रही थी स्क्रीन पे, सो थैंक यू फॉर अप्रिशिएटिंग माई वर्क। एंड जिन्होंने नहीं देखी है फिल्म, प्लीज गो एंड वॉच द फिल्म, स्पेशली इन 3D, बिकॉज फिल्म बहुत अच्छी बनी है। मेरा कैरेक्टर आपको पसंद आए या ना आए वो आपका डिसीजन है, बट मैं पर्सनली बोलूंगा फिल्म बहुत ही अच्छी बनी है।